जिन्होंने श्रीमद् भागवत का आश्रय लेकर अपने जीवन को धन्य बना लिया। और हम आपको क्या कहें, श्रीमद् भागवत के पद्म पुराणोक्त महात्म्य में लिखा है कि भागवत को श्रवण करने से कैसे कैसे जीवों का उद्धार हो जाता है। भगवान व्यास कहते हैं, और व्यास जी तो कह ही रहे, ये बात ब्रह्मा जी कह रहे हैं। ब्रह्मा जी, भागवत में लिखा ब्रह्मोवाच। बोले ब्रह्मा जी कह रहे, क्या कह रहे हैं? बोले भागवत से किन किन का उद्धार हो जाएगा? बोले सबसे पहले उनका उद्धार हो जाएगा जो भागवत जी की कथा कर रहे हैं। बोले और हमारी ब्रज की गोपियों ने तो सबसे बड़ा दानी बताया है कथावाचक। गोपी गीत पढ़ो, वहां लिखा है भूरिदा जना। गोपियां कह रही हैं हमारी दृष्टि में तो कथा का दान करने वालों से बड़ा दानी कोई नहीं है। कथा का दान करे। भगवान व्यास कहते हैं उसका कल्याण निश्चित है। बोले जो भगवान के यश का गान कर रहे हैं। दूसरा बोले जो ठाकुर जी की कथा को करा रहे उनका कल्याण निश्चित है। तीसरा बोले जो भागवत जी की कथा को सुन रहे उनका कल्याण निश्चित है। पर हमारे महाराज जी कहते बोले चौथा उनका कल्याण भी निश्चित है। बोले क्या? बोले ना तो कर रहे, ना करा रहे, ना सुन रहे, जो घर बैठकर कह रहे बोले बहुत बढ़िया कथा हो रही है, बोले उनका भी कल्याण निश्चित है। ये महिमा भागवत जी की है। इसलिए भगवान कहते हैं भागवत की महिमा क्या है, तो भगवान व्यास कहते हैं सच्चिदानंद रूपाय। बंधु पूरी भागवत का रहस्य 3 प्रकरणों पर चलता है। भगवान कहते हैं पहले विधि को समझो, और विधि क्या है? कर्मा तेलन बापरी तापर भय उदार पैल थारता को चढ़े राखो निज दरबार। कर्मा कौन है? कर्मा बाई का नाम सुना है? कर्मा तेलन बापरी तापर भय उदार। कितने जल्दी रीझ गए। कोई विधि का बहुत बोध नहीं था, बस श्री जगन्नाथ भगवान कर्मा बाई की खिचड़ी पावे आए। और खिचड़ी पावे में एक दिन नेक विलंब होगा तो नाम कर्मा नहीं है उनका, नाम तो कुछ और था। वहां आरती होना थी, ठाकुर जी के पट खोलना थे, प्रातः काल मंगला होना थी, तो विलंब हो गया। ठाकुर जी जल्दी जल्दी करे, बोले जल्दी कर्मा जल्दी कर्मा जल्दी कर्मा। तो भगवान ने कहा जल्दी कर्मा, तो नाम पड़ गया कर्मा। आचार्य चरण कह रहे कर्मा तेलन बापरी तापर भय उदार। जय जय। कर्मा के पास कौन सा नियम था? ठाकुर जी कहते उसके पास कोई नियम नहीं था, पर भरोसो दृढ़ इन चरणन। उसको मेरे चरणों का भरोसा था। और उस भरोसे का प्रभाव क्या हुआ? राखे निज दरबार। बड़े बड़े योगी परमहंस भगवान का दर्शन करने से वंचित हो जाते थे, पर भगवान कर्मा जैसे भक्तों का दर्शन करते थे तो निहाल हो जाते थे। इसलिए भगवान कहते सच्चिदानंद रूप आए। भगवान का रूप कैसा है? ध्यान से सुनना। एक है रूप और एक है स्वरूप। हम जितने लोग यहां बैठे हम सब ने रूप बनाए। भागवत जी के पंचम दिवस में कथा सुनोगे, एक स्त्री आती है और रूप बनाकर, क्या नाम है उसका? खूब कथाएं सुनी आप लोगों ने, क्या नाम है? पूतना। बहुत बढ़िया। कैसे आई? रूप बनाकर। और ठाकुर जी क्या कह रहे हैं? रूप बनाकर तुम संसार को तो रिझा सकते हो, और ठाकुर जी को नहीं रिझा सकते। ऐसा सुंदर रूप बनाकर महाराज जी, ऐसा दिव्य रूप बनाकर बड़े बड़े ब्रज के साधक भी उसके रूप को देखकर मोहित हो गए। और उसको देखकर क्या कहते? आहा, हमको तो ऐसा लग रहा है लक्ष्मी जी आई है ठाकुर जी का दर्शन करने। वो पूछ रहा, उसको देखकर कह रहे लक्ष्मी आई है, बोले रमा देवी आई है। बोले मोहित हो गए। क्यों? सब पूतना को देखकर बंधुओं मोहित हो गए। पर सच बताएं, नंद बाबा के महल में जो बैठा था उसको मोहित नहीं कर पाए।
सब जीव चराचर को मोहित कर लिया, क्योंकि रूप है। पूतना को ये पता नहीं है रूप क्षणिक है, पर तू जिनके पास जा रही है तेरा रूप है और उनका स्वरूप है। रूप क्षणिक है। सुंदर देही देखकर उपजत है अनुराग। पूज्य स्वामी राम सुखदास जी महाराज कहते थे सुंदरता को देखकर जितना प्रेम उमड़ रहा है देर नहीं लगने वाली। सुंदर देही देखकर उपजत है अनुराग, जा चाम ना होती देह में तो जीवत खाते काग। ये तो भगवान की डेंटिंग पेंटिंग बहुत बढ़िया है। तब लोग प्रणाम कर रहे हैं महाराज जी, सेठ जी, सेठानी जी, पटेल साहब। क्यों? बढ़िया बनावट है। थोड़ा घाव लग जाए देख लो क्या भरा है इसमें, अरे राम राम राम, तुरंत कहते जल्दी अस्पताल ले जाओ इसको। अरे भैया इसको इतना प्रेम कर रहे थे अब, अरे बोले ये इसमें क्या भरा है। ये तो उनकी बनावट बहुत बढ़िया है। और किसमें? रूप में ये दुर्गंध है जिसको मोहित हो रहे हो, पर जो मंदिर में बैठे हैं वो रूप नहीं है, वो स्वरूप है। इसलिए गोस्वामी जी कह रहे हैं जो आनंद सिंधु सुख राशि। भगवान कैसे हैं? हमारे और आपके शरीर में मांस है, रुधिर है, बमन है, हड्डियां हैं। ठाकुर जी के शरीर में हड्डियां नहीं है, रुधिर नहीं है, बमन नहीं है। अरे भगवान के तो रोम रोम में आनंद है। इसलिए तुलसीदास जी कहते हैं जो आनंद सिंधु सुख राशि, वो आनंद के सिंधु हैं। और उन आनंद के सिंधु की एक बिंदु भी अगर आपके ऊपर पड़ गई तो इस जीवन का कल्याण निश्चित। वो आनंद के धाम है। इसलिए बार बार कहते हो नंद घर आनंद भयो, अवध घर आनंद भयो। ये अयोध्या में तो राम जी भय थे, पर ये क्यों कहते हो अवध घर आनंद? नंद बाबा के यहां तो कृष्ण भयो। तो लोग कहते नंद घर आनंद भयो, जय कन्हैया लाल की। हाँ तो कृष्ण भयो। संसार को ये पता है वो जो नंद बाबा के महल में है वो रूप नहीं है, वो स्वरूप है। इसलिए भागवत का महात्म सच्चिदानंद रूपाय। रूप फंसा देगा और स्वरूप मोक्ष कर देगा। संसार के जीवों को देखोगे भोगासक्ति की चाह से। और एक बात कहें, संसार के भोग इतने प्रबल हैं, हजारों बार संसार के भोगों को भोग लो, तृप्ति होने वाली नहीं। ये भोग कैसे हैं? कुछ गुरुदेव भगवान कहते हैं जैसे किसी को खुजली हो जाए तो जब तक खुजाता है तब तक इतना बढ़िया लगता है कि इसी में रस आ रहा है, आहा कितना सुख मिल रहा है। और जो खुजाना छोड़ दो तुरंत कष्ट होने लगता है। इन भोगों को जब तक भोगोगे बंधु तब तक सुख है, और जिस दिन भोगना छोड़ दोगे कष्ट ही कष्ट है। इसलिए ये संसार के भोग क्षणिक हैं और हमारा आना किस लिए है? हम भोगों के लिए नहीं आए। 83,99,999 योनियों को भोगा है जब 84,00,000वें नंबर में मनुष्य का शरीर प्राप्त हुआ है। ये विचार करना कितनी कठिन तपस्या है, कितना कठिन तप है। इस कठिन तपस्या को पूर्ण करके अंतिम शरीर है मनुष्य का, और ये शरीर भोगों के लिए नहीं है, ये शरीर केवल भगवान को पाने के लिए है। कितनी योनियों में भोगों को भोगा। दास के पार कई बार लोग आते कहते महाराज जी हमारा मन नहीं लगता, भजन में मन नहीं लगता। सच्ची बात है, मन लगेगा क्यों? पहले जितनी योनियों को भोग कर आए हो सब भोग भोग कर ही तो आए। भोगों को ही भोगा है। अब जो चीज करते हुए चले आ रहे हो उसका शरीर को अभ्यास है, भजन का अभ्यास नहीं है सरकार। इसलिए भजन में मन नहीं लग रहा, क्योंकि अभ्यास ही नहीं किया। भोगों का अभ्यास करते करते जब अंतिम में मनुष्य शरीर में आए तो भोगों को भोगना नहीं है, अपने आप इच्छाएं जागृत हो जाए। भजन का अभ्यास नहीं है। इसलिए भगवान गीता में कह रहे अभ्यास नहीं भी कौनते, एक बार भजन नहीं करते रहो। और इसलिए बंधु भगवान कहते हैं स्वरूप की प्राप्ति, और ये स्वरूप जो है वो कौन है? साक्षात भगवान श्री वेंकटेश बालाजी ही स्वरूप के रूप में विराजमान है। ये अर्चा अवतार है ठाकुर जी का। कोई भगवान का लीला अवतार है, कोई मर्यादा का अवतार है, कोई कला अवतार है,
कोई आवेश अवतार है। ये जो बैठे हैं मंदिर में, ये कौन है? ये ठाकुर जी का अर्चा अवतार है, जिनका अर्चन किया जाता है। इसलिए भगवान कहते हैं सत्य क्या है? सच्चिदानंद रूपाय, सच्चित आनंद। भगवान सत्य जीवन में सबसे बड़ा यही है कि संसार क्षणिक है और ठाकुर जी अनंत है। वो अनंत है। ये सारा संसार क्षणिक है। अभी जो कुछ दिख रहा है ये संभव नहीं कि आगे भी दिखेगा। अभी नेत्र जो कुछ देख पा रही हैं, कर्णेंद्रियां जो कुछ श्रवण कर पा रही हैं, आगे श्रवण कर पाए ना कर पाए किसको खबर है? ये क्षणिक है, ये सत्य नहीं है। सत्य क्या है? बोले भैया जीवन का सबसे बड़ा सत्य यही है, वो हम अभी हैं। थोड़े दिन देर पहले थे, आगे कोई कहे आगे रहोगे, बोले कोई खबर नहीं आगे रहे ना रहे, पर भगवान पहले थे, अब हैं और आगे भी रहेंगे। हम लोग पहले पता नहीं, अब तो हैं, और कोई कहे आगे रहोगे, बोले कोई खबर नहीं है भैया। इसलिए जब तक रहेगी जिंदगी फुर्सत ना होगी काम से, कुछ समय ऐसा निकालो प्रेम कर लो श्री राम से।